हेलो गाइज, मेरा नाम मोहित है और आप देख रहे हो इंटरेस्टिंग चैनल मोहित टेक। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग फ्री कॉपीराइट साउंड इफेक्ट कहाँ से जाकर लिख सकते हो, कौन से वेबसाइट से जाकर आप फ्री कॉपीराइट साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो, कैसे होता है, कहाँ से जाकर किया जाता है, सब चीज आगे की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आप लोग वहां से साउंड इफेक्ट लेकर अपने यूट्यूब पे वीडियो में ऐड भी कर सकते हो, जो काफी मजेदार लगता है साउंड इफेक्ट अगर आपके वीडियो में बीच में चलता है तो। ठीक है, तो कहाँ से जाकर लिया जाता है साउंड इफेक्ट, कहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो, सब चीज मैं बताऊंगा आगे। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बोलना चाहूंगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर लो, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लेना ताकि आपको आगे भी इस तरह की वीडियोस मिलती रहेगी। तो चलिए आप लोगों का समय ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, जिस वेबसाइट से आप फ्री कॉपीराइट साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करते हो उस वेबसाइट का नाम है मिक्सकेट। ठीक है, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जैसे उस लिंक पे आप लोग क्लिक करोगे तो आप लोग डायरेक्ट यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे साउंड इफेक्ट नीचे स्क्रॉल करोगे तो बहुत सारा साउंड इफेक्ट आप लोगों को दिखने को मिल जाएगा, देख सकते हो आप लोग। कोई का भी आप लोग प्ले करके देख लेना जो आप लोग को अच्छा लगे। यहाँ पे आप लोग सर्च भी कर सकते हो जिस वीडियो से रिलेटेड आप लोग को यहाँ पे साउंड इफेक्ट चाहिए। जैसे मेरे यहाँ पे टेक से चाहिए मुझे, तो मैं सिंपली टेक लिख के यहाँ पे मैं सर्च पे क्लिक कर दूंगा। देखिए यहाँ पे टेक से रिलेटेड पूरा नीचे स्क्रॉल करो तो टेक से रिलेटेड पूरा साउंड इफेक्ट यहाँ पर दिखने को मिल जाएगा। उसका डाउनलोड करने के लिए आप लोग जैसे यहाँ पे डाउनलोड, जैसे ये वाला मैं प्ले करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पे देखना क्या आवाज़ आएगा। देखिए कुछ हल्का सा आवाज़ आई, ये था साउंड इफेक्ट। इसको आप लोग डाउनलोड करना है तो सिंपली डाउनलोड वाले आइकन पे क्लिक करना है, नीचे जो एरो बर रहा है उस पर क्लिक कर दोगे तो उसके बाद यहाँ पे कन्फर्म डाउनलोड वाले पे क्लिक कर देना है। कन्फर्म डाउनलोड वाले पे क्लिक कर दोगे तो फिर आप लोग को यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पे स्टार्टिंग डाउनलोड होना चालू हो गया। ठीक है, तो आप यहाँ से जाकर इजीली साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो फ्री कॉपीराइट। सो फ्रेंड्स, आई होप अभी मैंने आप लोग को अपने फोन के होम स्क्रीन पर ले जाकर सब कुछ बता दिया कि कौन सा वेबसाइट है, कैसे आप डाउनलोड कर सकते हो फ्री कॉपीराइट साउंड इफेक्ट, कहाँ से अगर होता है। आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा उस वेबसाइट का, आप लोग वहां से जाकर इजीली कोई भी साउंड इफेक्ट को वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। तो तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय